छिंदवाड़ा में सिरप से 7 मासूमों की मौत के मामले में नया खुलासा हुआ है। सिरप में विकल इंडस्ट्री में इस्तेमाल होने वाला केमिकल एथिलीन ग्लाइकोल और डाई एथिलीन ग्लाइकोल मिला हुआ था, जो किडनी और दिमाग को बुरी तरह से नुकसान पहुंचा देती है। अपने से कोई भी कफ सिरप या किसी भी प्रकार की दवा डायरेक्टली मेडिकल स्टोर से या कहीं किसी के पास रखी हुई है तो ऐसे सेवन नहीं किया जाए। जो क्वालिफाइड डॉक्टर्स लिख रहे हैं दवाइयाँ, वो अच्छी उच्च मानक स्तर की दवाइयाँ लिखते हैं, वही दवाइयाँ आप सेवन करें। भले ही खांसी हो, सर्दी हो, जुकाम हो या बुखार हो, अपने मन से कोई भी दवा किसी भी प्रकार से ना लिया। गाम्बिया और उज्बेकिस्तान में भारत से निर्मित खांसी की दवाओं से सैकड़ों बच्चों की मौत हो चुकी थी। उस समय भी यही जहरीले केमिकल जिम्मेदार पाए गए थे। FDA ने न केवल कफ सिरप बल्कि उसके साथ जो भी बच्चों को दवाई दी गई थी उन सभी के सैंपल्स कलेक्ट किए हैं। इनका पहला बैच जांच के लिए भी भेज दिया गया है। ड्रग कंट्रोलर के अनुसार इसकी रिपोर्ट 1 हफ्ते में आ जाएगी और इससे पूरी स्थिति साफ हो जाएगी। शशांक अवस्थी, दैनिक भास्कर, भोपाल।